सबसे पहले हमें दोस्तों जिस ले रहे हैं लकड़ी को, इसके ऊपर इसको रख रहे हैं। फिर हम ये क्लिप लगा रहे हैं इसके अंदर ये एक पेच कस रहे हैं, तो ये फिर दूसरी क्लिप भी लगा रहे हैं इस पर। अभी हम इसको मशीन की सहायता से जल्दी से कस देंगे। आप चाहे तो इसमें मशीन से भी, अगर नहीं है आपके पास तो हाथ से भी कर सकते हैं इसको। ये हो गया हमारा तैयार, ये एकदम टाइट हो गया है। हमारी मशीन का इतना ही काम था, मशीन का काम हो गया हमारी। अब सबसे पहले हम इसको पंखे कूलर की ताड़ी को ले रहे हैं, इसको यहाँ पे लगाएंगे। इसके बाद में एक उसके ऊपर वाशर लगा रहे हैं और ये नट कस रहे हैं इसके ऊपर।